इस वक्त की खास खबर की ओर। बरौनी ग्वालियर एक्सप्रेस को बम से उड़ाने वाला गिरफ्तार। आपको बताते चले कि 7 अप्रैल सन 2024 को रेलवे को क्षेत्रीय सुरक्षा नियंत्रण कक्ष उत्तर रेलवे आरपीएफ प्रयागराज को एक व्यक्ति ने फोन द्वारा धमकी दी कि मैंने ट्रेन नंबर 11/12/4 बरौनी ग्वालियर एक्सप्रेस में बम रख दिया है, ट्रेन को उड़ा दिया जाएगा। धमकी भरी सूचना पाकर आनन फानन रेलवे पुलिस ने डॉग स्क्वाड व अन्य तरह से गहनता से ट्रेन की तलाशी ली गई। इस प्रकरण को रेलवे के आला अधिकारियों ने गंभीरता से लेते हुए पुलिस अधीक्षक रेलवे अनुभाग लखनऊ प्रशांत वर्मा द्वारा बरौनी ग्वालियर एक्सप्रेस को बम से उड़ाने के संबंध में गिरफ्तारी हेतु पुलिस उपाधीक्षक रेलवे प्रथम विकास कुमार पांडे के पर्यवेक्षण में प्रभारी निरीक्षक थाना जीआरपी बाराबंकी देवेंद्र कुमार द्विवेदी के नेतृत्व में गठित टीम, जिसमें उप निरीक्षक अवधेश अरवेश कुमार, उप निरीक्षक विजय सिंह, हेड कांस्टेबल हरिंद यादव, हेड कांस्टेबल आनंद यादव, हेड कांस्टेबल अनिल कुमार यादव व कांस्टेबल विकास सिंह थाना जीआरपी बाराबंकी ने बम की धमकी भरी सूचना देने वाले अभियुक्त गुड्डू मंसूरी उम्र 34 वर्ष पुत्र रहमतुल्ले निवासी बैरई थाना कालपी जिला जालौन को मोबाइल फोन जिससे धमकी दी गई थी गिरफ्तार कर लिया गया है। रेलवे पुलिस द्वारा पूछताछ करने पर अभियुक्त गुड्डू मंसूरी ने बताया कि मैंने ही 7 अप्रैल को बरौनी ग्वालियर एक्सप्रेस को बम से उड़ाने की अपने ही मोबाइल से धमकी दी थी। प्रभारी निरीक्षक देवेंद्र कुमार द्विवेदी थाना जीआरपी बाराबंकी ने मीडिया को बताया कि अभी इसके आपराधिक इतिहास के बारे में जांच की जा रही है। ब्यूरो चीफ अंजनी कुमार की खास रिपोर्ट है। और तमाम खबरें पाने के लिए बने रहिए हमारे साथ। इस खबर में फिलहाल इतना ही, जल्दी मिलते हैं किसी और खास खबर के साथ। कल दिनांक 7/4/2024 को ग्वालियर बरौनी 1124 ट्रेन है, उसमें सूचना मिली थी एक अज्ञात व्यक्ति द्वारा अपने मोबाइल नंबर से प्रयागराज कंट्रोल रूम आरपीएफ को फ़ोन किया था कि ग्वालियर बरौनी में हमने बम रख दिया है और उड़ा देंगे हम लोग ट्रेन को, जिससे उसमें यात्रियों की मृत्यु हो जाएगी। इस सूचना पे हम लोग तुरंत सक्रिय हो गए और जिला पुलिस को सूचना किया गया। इसमें बम स्क्वाड और डाक स्क्वाड बीडीएस टीम को यहाँ बुलवाया गया। यहाँ पे लगभग 50 मिनट ट्रेन खड़ी रही और उसमें थॉरली सभी बोगियों कोचों में चेकिंग किया गया, सतर्क दृष्टि रखते हुए। कहीं कोई ऐसी वस्तु नहीं मिली बम जैसी कोई। फिर यहाँ से रवाना हुई थी। चूँकि जिस नंबर से फ़ोन किया गया था उसके बारे में हम लोगों ने ट्रेस किया, वो जालौन का निकला, जहाँ पे हमारी टीम, हमारे श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय जीआरपी श्री प्रशांत वर्मा सर द्वारा टीम गठित की गई थी। उस टीम द्वारा वहाँ पे कल शाम को ही रवाना हो गई थी। वहाँ पे काफ़ी देर वहाँ रात में रुकी जानकारी करते हुए। तो ये जो पकड़ा गया है उसका नाम गुड्डू मंसूरी सनाम रहमतुल्ले निवासी बैरई जिला थाना कालपी जिला जालौन का रहने वाला है। उसको गिरफ्तार किया गया है। आज माननीय न्यायालय के समक्ष पेश कर आवश्यक कार्रवाई की। इसके आपराधिक इतिहास के बारे में भी जानकारी की। इसके पीछे करने की क्या वजह है? इसके पीछे करने के अब उसके दिमाग में क्या सोच सकती है, लेकिन हमको लग रहा है उसके द्वारा कुछ जानबूझ के ऐसा किया गया है, क्योंकि कालपी से ही ग्वालियर बरौनी ट्रेन निकलती भी है। तो ऐसा समझ में आ रहा है, क्योंकि उससे बातचीत पे भी बार बार इधर घुमा रहा है। लेकिन अपनी बात को स्वीकार करना, हाँ हमने बम रख दिया है, ग्वालियर बरौनी को उड़ाने की धमकी मैंने दिया था। इसके पीछे लॉजिक क्या था इसका, क्यों? लॉजिक इसका अपना स्वयं का ऐसा प्रतीत होता है कि इसको खुराफात करने की दृष्टि से, लोगों को परेशान करने से, भ्रम करने की स्थिति से ऐसा किया गया। क्या परिवार वालों से भी कुछ पता चला कि मानसिक कुछ ऐसा कुछ अभी प्रकाश में नहीं आया है, जानकारी की जाएगी। लेकिन बातचीत से ऐसा नहीं प्रतीत हो रहा है कि कहीं इसका मानसिक संतुलन असंतुलित है। इसके पास टिकट भी था, कहाँ का टिकट था? टिकट पहले का कहीं किसी यात्रा का रहा होगा, उसके बारे में है। कहीं कोई यात्रा नहीं कर रहा है, तो अपने जहाँ का रहने वाला वहाँ से फ़ोन किया।